दोस्तों, पिछले वीडियो में हम जाने थे कि दुनिया का सबसे बड़ा ट्रक के बारे में जिसका वजन 3,60,000 किलोग्राम है और यह 5 लाख किलोग्राम तक का वजन ले जा सकता है। लेकिन आज हम जानेंगे भारत के सबसे बड़ा ट्रक के बारे में जिसके पहियों की संख्या जानकर आपका रिएक्शन कुछ इस प्रकार होगा। भारत का सबसे बड़ा ट्रक ये है कलेवानी लॉजिस्टिक्स कंपनी की वॉल्वो FMX 520 है और इस वाहन को संभालने में 8 लोगों की जरूरत पड़ती है। यह एक दिन में 100 किलोमीटर का सफर तय करता है और ये 320 टन ले जाने में सक्षम है और यह इसरो यानी कि भारत के लिए रॉकेट बनाने के लिए बड़ी मशीनों को ले जाती है और इस वाहन में पहियों की कुल संख्या 148 है।